साइबेरिया में मौजूद ये हीरे की खदान इतनी बड़ी है कि इसमें एक शहर आराम से समा जाएगा, क्योंकि इस खदान की गहराई 525 मीटर और डायमीटर लगभग 1.2 किलोमीटर है। इवन इसके आसपास के शहर ऐसे लगते हैं मानो वो कोई छोटे छोटे पत्थर हो। मतलब अगर आपको ये गड्ढा पूरा अच्छे से देखना है तो आपको हवाई जहाज या हेलीकॉप्टर से देखना पड़ेगा। लेकिन इसमें भी बहुत खतरा है, क्योंकि 1955 में खुदाई शुरू करने के बाद आज इसे इतना बड़ा कर दिया गया है कि इसके ऊपर से हेलीकॉप्टर या एरोप्लेन भी नहीं जा सकती, क्योंकि इसका साइज इतना बड़ा होने की वजह से हवाएं अनप्रेडिक्टेबल हो जाती हैं और ये चीजों को अपने अंदर खींचने लगता है।